मैं हूँ जंगली जानवर, गांव के सभी बच्चों को खा जाऊंगा। अरे बाप रे, सिपाहियों दरवाजा बंद करो, चलो इसके ऊपर अब वार करो, चलो इसे हम लोग धनुष से मारते हैं। ये ले। अरे बाप रे, ये तो नहीं मरा, उल्टा मेरे एक सिपाही को मार दिया। रुक जाओ, अपने मालिक को बोलता हूँ। मालिक मालिक, गांव में जंगली जानवर घुस गया है। अच्छा ऐसा बात है, चलो अभी उससे मार देता हूँ। रुक जा जंगली जानवर, अभी तुझे बताता हूँ। ये ले। अरे बाप रे बाप, इसने मुझे मार दिया।